हेलो गाइस, कैसे हैं सब लोग। ये मैं हूँ मुस्तफा और ये मेरा भाई इब्राहिम। हेलो गाइस, मैं हूँ इब्राहिम। आज आपको बहुत मज़ा आएगा। मैं बहुत अच्छी वीडियो बनाऊंगा और आज हम डॉग भी देखेंगे। गाइस चलें, आज मैं आपको डॉगी दिखाऊंगा। वीडियो गाइस बहुत बड़ा डॉगी है। ये देखो, ये बहुत बड़ा डॉगी, मुझे डर लग रहा है। ओ गाइस, मुझे बहुत डर लग रहा है। ये बहुत डेंजर है, ये मुझे खा जाएगा। गाइस ये देखें, यहाँ पे पूरे पार्क का व्यू आ रहा है। और अभी मैं लेने वाला हूँ ये बहुत बड़ी स्लाइड। ये देख सकते हैं आप, ये कितना ऊंचा है। और ये देखें, यहाँ से पूरे पार्क का व्यू आ रहा है। तो चलें चलते हैं। ये देखें, मैं अभी स्लाइड में आ गया हूँ। अभी मैं नीचे जाने वाला हूँ। और सो गाइस कैसे हम जा रहे हैं स्लाइड पे, जो ऊपर अभी थोड़ा सा हमें क्लाइंब करना पड़ेगा। मैं सॉरी कहूँगा कि फ़ोन डैमेज हुआ था, मैं आपको सॉरी भैया। कैसा था वे लोग। बस हम पहुँच गए हैं। तो गाइस हम स्लाइड कैसे जाना वाले हैं, ये देख लो, ये स्लाइड। तो गाइस ये चलो गाइस चलते हैं। अभी हम बूढ़ी पड़ रहे हैं। बहुत ही मस्ती भरा व्लॉग जो है वो आप लोग आज देख रहे हैं। यहाँ पे मुश्तबा जो है वो स्विंग ले रहा है और इब्राहिम जो है वो वहाँ जा रहा है। अभी हम उसके पास भी जाते हैं, उससे भी बात करते हैं। तो आज से जो है आपको बहुत ही फ़नी और बहुत ही मज़ेदार एक्साइटिंग व्लॉग्स मिला करेंगे, बिकॉज़ इन दोनों भाई की लड़ाई और मस्तियाँ ये दोनों आप लोगों को देखने को मिलेंगी। और अभी जो है इब्राहिम नाराज़ होकर वहाँ जाके बैठ गया। अभी उससे बात करते हैं, देखते हैं कि वो क्या कहता है। और आप लोग कमेंट्स में ज़रूर बताया करें अब हमें कि आप लोग को कोई क्वेश्चन देंगे होते हैं, Q&A भी हम ज़रूर करेंगे इंशाल्लाह। जो बहुत सारे क्वेश्चंस आ जाएंगे हमारे पास। और अभी जो है इब्राहिम के पास चलते हैं, जो कि नाराज़ होकर यहाँ बेंच पे बैठा हुआ है। चलो उससे बात करते हैं। सो इब्राहिम, आपको क्या हुआ है? आप यहाँ पे क्यों बैठे हुए हो अकेले? ओ गाइस ओ गाइस, ये तो बहुत एंग्री। सो गाइस, इब्राहिम तो बहुत ज़्यादा एंग्री हुआ है। इंशाल्लाह उससे जो है हम लोग कल बात करेंगे। अभी जो है मुश्तबा के पास चलते हैं। उसने आज बहुत ज़्यादा एंजॉय किया है, मैंने भी आज बहुत ज़्यादा एंजॉय किया है। तो अभी जो है रात हो गई, अभी हम घर चलते हैं। फनी सब लोग, आपको कैसा लगा? आई होप आपको अच्छा लगा होगा। अगर आपको लाइक सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करिएगा। ओके बाय।